हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैंने अभी पोस्ट डाला है, आप लोगों में से कुछ लोगों ने देखा होगा कि आई हैव क्लियर्ड माय IGM एग्ज़ाम एंड आई हैव बीन क्वालिफाइड फॉर टाइपिंग टेस्ट, दैट इज़ नेक्स्ट स्टेज। और मैं बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हूँ, शॉक्ड हूँ, मतलब एक अलग ही जोन में हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा कैसे। टाइपिंग टेस्ट के लिए बहुत डर भी लग रहा है, बहुत ज़्यादा नर्वस हूँ क्योंकि थोड़ी सी टाइपिंग टेस्ट इसकी टफ़ होती है। एंड सेकेंड वीक ऑफ सितंबर में है। 40 वर्ड पर मिनट चाहिए होता है। मैं जब अपनी जॉब कर रही थी तब मैं प्रैक्टिस करती थी डेली, तो मेरी 35-40 आती थी। बट द प्रॉब्लम इज़ जब टाइपिंग टेस्ट लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होता है तो उसमें आपकी एक्यूरेसी का स्पीड सब कुछ कम हो जाती है। और मेरा लैपटॉप ख़राब है, मैंने ठीक करवाने के लिए दे रखा है, बट वो आदमी पता नहीं, उसको पता ही नहीं है प्रॉब्लम क्या है। वो 20 दिन से मेरा लैपटॉप रख के बैठा है। मेरे पास सिर्फ 15 दिन है उस चीज़ को प्रैक्टिस करने के लिए। और पता नहीं आगे क्या होगा, बट येस, आई हैव क्लियर्ड फॉर जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट एंड प्लीज़ विश मी लक कि मेरा हो जाए। जो लोग नए हैं, जो न्यू व्यूअर्स हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं अपनी हर एक जर्नी आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। बहुत सारे और भी अदर एग्ज़ाम्स दिए हैं और देने वाली हूँ। और आई हैव हाई होप्स कि इस साल मेरी किसी एग्ज़ाम में कोई एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। जैसे कि अब मैंने CNP नासिक का दिया है, उसके लिए भी मुझे ऐसा लगता है दैट आई हैव चांसेस। एंड बट आई विल होप कि IGM एग्ज़ाम, मतलब मैं सीरियसली चाहती हूँ कि मेरा उसी में हो, क्योंकि आई डोंट नो, आई एम वेरी अट्रैक्टेड टूवर्ड्स दैट जॉब। आई डोंट नो, मेरे पास अभी वर्ड्स नहीं हैं। और जिनका एग्ज़ाम क्लियर होता होगा, हालांकि अभी प्रॉपर्ली क्लियर नहीं है, अभी नेक्स्ट स्टेजेस बाकी हैं। बट जिन मतलब आप लोग, मतलब जिनका हुआ होगा वो लोग समझ सकते हैं। ये फीलिंग बहुत वियर्ड भी है, अच्छी भी है, बहुत ज़्यादा नर्वसनेस भी हो रही है। बट लेट्स सी क्या होता है। एंड ऐसे ही मैं आप लोगों को और भी चीज़ों के लिए अपडेट करती रहूँगी। प्लीज़ स्टे कनेक्टेड एंड विश मी लक ऑल्सो। अगर आप में से और भी कोई है जिनका हुआ है या नहीं हुआ है, जो भी है, मुझे एक बार कमेंट में ज़रूर बताना। थैंक यू।